हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि संडे हमारी स्पेशल सीरीज कमेंट बॉक्स जो आप लोग कमेंट्स करते हैं और कुछ डिफरेंट टाइप के होते हैं जिनको बता पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है कि मैं उनको वहीं पर रिप्लाई करूं, उन लोगों के लिए आज का कमेंट्स बॉक्स है। और भी अगर आप चाहते हैं इसमें कि कुछ और नया करें तो आप अपने सुझाव या फिर अपनी सजेशन नीचे कमेंट्स करके मुझे दे सकते हैं कि इसमें हम और क्या नया कर सकते हैं। आज हमने कुछ कमेंट्स पिक किए हैं, हम इनको देख लेते हैं कि ये कौन कौन से कमेंट्स हैं और इनमें क्या क्या हो सकता है। सबसे पहला है शिवराज उदावत जी का। इनका कहना है कि सर मुझे एक बात बताइए, जब घर पर छत डाली जाती है ऊपर, तो बीम कहाँ कहाँ दिए जाते हैं और किस किस जगह दिए जाते हैं और कहाँ कहाँ देना चाहिए और कहाँ कहाँ नहीं देना चाहिए। देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि ये जो है, जब भी हम जैसे कि डालने की बात करते हैं कि बीम कहाँ आएगा, कॉलम कहाँ आएगा, तो इसमें आप सभी लोगों के दिमाग में एक चीज़ है कि हम कहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर जो एक स्ट्रक्चर इंजीनियर है वो तो सबसे पहले ये ध्यान देता है कि लोड किस जगह में है, क्योंकि कॉलम से कॉलम की दूरी कितनी है, उन पर कितना लोड आएगा, ऊपर कितने फ्लोर हैं, वहाँ की मिट्टी की क्या कंडीशन है, ये सारी चीज़ें जब तक क्लियर नहीं होगी ऐसे अंदाज से देना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अगर हम चाहते भी हैं कि दे दें तो एक प्रैक्टिकल या फिर एक कॉन्ट्रैक्टर बेस पे जो नॉलेज होता है उसके आधार पर दे सकते हैं सामान्यतः, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए जो कि बहुत ही ज़्यादा डेंजर होता है। फिर भी अगर एक सामान्यतः आप अगर जानना चाहते हैं कि कहाँ कहाँ देना चाहिए तो मैं आपको बता देता हूँ कि 10 से 12 फीट तक आप ले सकते हैं जो एक कॉलम से दूसरे कॉलम की दूरी है, और इसके बाद उन पर आप बीम डाल सकते हैं। 16 mm 12 mm सरिया का यूज़ कर सकते हैं, और इसके साथ साथ आप नज़दीक में किसी भी इंजीनियर से या फिर आपके कॉन्ट्रैक्टर से थोड़ा सा डिस्कस कर लें, क्योंकि उनको भी प्रैक्टिकल नॉलेज होता है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखें। नेक्स्ट हमारा कमेंट्स है अलीशा साकिल जी का। सर एल्यूमिनियम के स्लाइडिंग विंडो को किचन में लगाना सही रहेगा, प्लीज़ रिप्लाई। अलीशा साकिल जी, देखिए सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूं कि मैंने एक इस पे वीडियो डाला था कि कौन सी विंडो कहां यूज़ करना चाहिए, उसमें ये चीज़ क्लियर है। किचन में अगर आप लगाते हैं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और विशेष फ़ायदा आपको ये होता है कि वहां पर आप स्लाइडिंग करेंगे तो दूसरे जो हैं, जैसे कि स्लाइडिंग होती है तो आप और भी कुछ आपकी जो वहाँ पर एक्टिविटी होती है या फिर आप सामान कुछ रखना चाहते हैं तो वो आसानी से आप रख सकते हैं और आपको दिक्कत नहीं होती है। क्योंकि जब अगर आप मान लीजिए खुलने वाली लगाएंगे तो वो बहुत सारी जगह ऐसा है कवर कर लेती है, जिससे उसके पीछे आप कुछ रखेंगे तो थोड़ा सा डिस्टर्ब होता है। इस कारण आजकल ये भी बहुत परफेक्ट है और सही है, आजकल ऐसा करते हैं बहुत सारी जगह और लगाते हैं, इस विंडो का भी यूज़ करते हैं। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि उमेश कुमार जी का कमेंट्स है कि सर मैंने घर बनाया है, कॉलम 7 फीट पे दिया है लेकिन सरिया 10 mm डाला है, उसे सेकंड फ्लोर बना सकता हूं क्या? नहीं, साइड में 6 सरिया, बीच में 4 डाला है। थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पर क्लियर है कि 7 फीट पे कॉलम दिए हैं, अच्छी बात है, लेकिन 10 mm के सरिया। देखिए कॉलम पर मैंने एक थंब रूल आपको बताया था और बनाया था कि कभी भी कॉलम में आप ऐसा बिल्कुल ना करें कि आप ऐसे सरिया 10 mm डालें, 12 mm से कम नहीं डालना चाहिए और 8x8 या 9x9 से कम का साइज़ आपको नहीं लेना चाहिए अगर स्टैंडर्ड साइज़ की बात करें तो। लेकिन ठीक है, अगर आपने 7 फीट पे 10 डाल दिए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है ऐसी, लेकिन अब आप ऊपर लेकर जा रहे हैं, डिस्टेंस कितनी कॉलम से कॉलम और बीम की क्या पोजीशन रहेगी ये आप समझ लें और आप अपने कॉन्ट्रैक्टर से बात करें, या फिर आपके पास प्लान होगा इसका, आपने अगर बनवाए होंगे तो उसको नीचे इंस्टाग्राम का लिंक होगा, आप वहां पर मुझे सेंड कर सकते हैं। मैं देखने के बाद शायद आपको कुछ बता पाऊँ। इंस्टाग्राम में आप कर सकते हैं, ज़रूरत पड़ती है तो मैं उन्हें नंबर भी अपने प्रोवाइड करता हूं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा मी पुन्ना एन। हम गैलरी लेते हैं क्या, उसके ऊपर दीवार बना सकते हैं क्या? देखिए गैलरी अगर आप बना रहे हैं तो उसके ऊपर दीवार बना सकते हैं कि ये क्वेश्चन कब आता है, जब हम फ्रंट साइड में गैलरी बना दिए हैं और उसके ऊपर हमें फिर से एक फ्लोर बनाना है जिसका हम चाहते हैं कि गैलरी ना दे, तब हम बाहर रखते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ बहुत ज़्यादा समझने वाली और इम्पोर्टेंट है कि आप जो गैलरी दे रहे हैं वो कितने फिट की है, यानी कि अगर मैं बाहर फ्रंट बालकनी की बात करूँ, अगर ये उसको गैलरी कह रहे हैं, मेरे हिसाब से शायद तक ये उसी को गैलरी कह रहे हैं, तो यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि कैंटिलीवर आपने दिए हैं
और कैंटिलीवर आप कितना लोड के पर्पज से दिए हैं। कैंटिलीवर बीम के बारे में मैं एक वीडियो पहले बताया था, तो कितना दिए हैं आपने, और उसके बाद जो आपकी गैलरी है कितने फीट बाहर निकली है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने ज़्यादा निकाल दिए हैं और उसके बाद ऊपर से आपने और एक 9 इंच या 4 इंच वाल जो है उसका लोड दे दिए, जिससे जो गैलरी है आपकी टूटकर नीचे आ जाए, तो ये ज़्यादा समस्या आ जाती है। इस कारण ये चीज़ ध्यान रखें, अगर आपकी 2 फीट 3 फीट तक हैं तो फिर आप निकाल सकते हैं, अगर कैंटिलीवर आपने दिए हैं परफेक्ट तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा है तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है। और कैंटिलीवर वाला वीडियो अगर आपके दिमाग में नहीं है या फिर आप कंफ्यूज है तो मैंने एक कैंटिलीवर पर वीडियो बनाया हूँ, वो जाएँ आप और देखें। फ्रेंड्स, आज के कुछ कमेंट्स हैं, इसमें बहुत सारे कुछ मिस हो गए हैं जिनका मैं रिप्लाई ऑलरेडी वहीं पर कर देता हूं। आई होप आप अंडरस्टैंड होंगे। अगर आपको इसमें कुछ और लगता है कि होना चाहिए या फिर और कमेंट्स होना चाहिए तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं मुझे। वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अब तक के लिए थैंक यू।